ये सोनी का म्यूज़िक सिस्टम है। ये देखो मॉडल नंबर है इसका GR555 MHC GR555। ये फॉल्ट था इसके अंदर नो साउंड का, जो कि मैंने सॉल्व कर दिया। ये देखो ओके हो गया एकदम। पुराना ओल्ड सिस्टम है, इसमें फॉल्ट था देखो ये आईसी का, ये प्रीएम्प आईसी है ऑडियो प्रोसेसर। ये भी मेरे पास पुरानी थी तो मैंने डाल दिया। ये उसकी निकाली हुई आईसी है, देखो ये नंबर है इसका। और भी ऐसे वीडियो के लिए देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।